ये बेडरूम हैबिट हार्ट अटैक का रिस्क ट्रिपल कर देता है। अगर तुम्हारी वाइफ बोलती है तुम ये करते हो रात को, कल हार्ट चेक करवाओ। भाई लाउड स्नोरिंग मतलब मजाक नहीं है। अगर स्नोरिंग के साथ सांस रुक के आती है, उसको स्लीप एपनिया बोलते हैं। तुम्हारा ऑक्सीजन लेवल रात भर 30 से 40 बार ड्रॉप होता है। मतलब तुम्हारा दिल पूरी रात सफोकेट हो रहा है। इससे सडन कार्डियक डेथ, स्ट्रोक, हार्ट अटैक सब कुछ हो सकता है। और यह सिर्फ अंकल्स को नहीं होता। मैंने यंग एज ग्रुप में 35 ईयर्स ओल्ड इतनों को भी मैसिव हार्ट अटैक से आईसीयू में एडमिट होते देखा है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको स्नोरिंग की प्रॉब्लम थी या ओबेसिटी थी, स्लीप एपनिया था। अगर तुम स्नोर करते हो और सुबह उठ के थके हुए फील करते हो, तो ये कोई रशियन रूले जैसा खेल नहीं है जो आप अपनी जिंदगी के साथ खेल रहे हो।